कैसे हैं दोस्तों। आज हम लोग इंटरनेट प्रैंक कर रहे हैं। पहले ही राउंड में इसने हमको धो दिया, एक राउंड हम भी जीते हैं, तो हमने सोचा कि नो इंटरनेट प्रैंक कर लेते हैं यहीं पर से। तो हम यहाँ ले लेते हैं यूएमपी और एक्सएमडी। ये 4 राउंड हार जाएंगे, फिर उनको बताएंगे 3 राउंड तो उन्होंने ले ही लिया है। यहाँ पे एक बंडल भी है, नाम भी है क्रिस भाई टोपी है, उसमें क्रिस भाई सेम ही आइडिया। मार लेने दो इसको। मार दिया पूरा खत्म। और 4 रन कर दिया उसने। इसमें आया क्रेजी पांडा। यहाँ पे उसको हराने का बारी आ गया है। मेरे को अब मेरा बंदा है, मार पाता है। इसने मार दिया, इसने भी मार दिया भाई। बॉडी ही मार दिया, वरना ही तो हाथ से चला जाता ये राउंड। तो भाई आप सब ये देखो इमोट दिखा रहा है। ये मेरा नया आईडी है, तो इसमें इमोट नहीं, तो ये इमोट दिखा रही है। ये आईडी 7 लेवल पर पहुंचा है। चल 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 मारने पे ध्यान दे। एक उधर लगा देते हैं। यहाँ पे मैंने कैरेक्टर यूज कर दिया। इसको खत्म करके फिर से यहीं पे आ जाते हैं। भाई तू भी आजा, तू भी। किधर पे है वो बंदा? मार पीछे पीछे। खोपड़ी शॉट इसको दिया। हेड शॉट लगा भाई, तुक्की से हेड शॉट लगा। ये मैंने एडिट करके नहीं डाला है भाई ये वीडियो। अरे आजा फिर से। मार दिया। तू मार पाता है कि नहीं? देख भाई गया। फिर भी आप सबको सपोर्ट से इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।